क्या प्रॉब्लम हुआ? प्रॉब्लम ये है कफ बहुत है या खांसी भी होती है, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। कफ और खांसी है? हाँ बुखार वुखार तो नहीं है ना आपको? नहीं नहीं ये सब नहीं है। अच्छा घूम जाओ, ऐसे करो। सांस लो, सांस लो, सांस लो। एक अभी खा लीजिए, अभी हाँ एक रात को खा लीजिए, ठीक है? कल से इसको एक गोली खाना है रात को, ठीक है? ये चूसने वाली गोली है, सुबह शाम चूस लीजिए। सुबह का हाँ ये सुबह शाम खा लीजिए खाना खाने के बाद, ठीक है? 3 दिन में ठीक हो जाएगा। ठंडा पानी नहीं पीना, नॉर्मल पानी पीना या गर्म पानी पीना, गुनगुना पानी, ठीक है? 3 दिन में ठीक हो जाएगा। एक बार हाथ दे दीजिए, आपको बीपी देख लेते हैं। बीपी देख बोला इसमें लगाओ, इसके अंदर, इसमें ये खोल दे। नहीं, इसमें लगाओ ना, इसके अंदर। अच्छा इसमें लगाना। बीपी थोड़ा डाउन, बीपी बहुत डाउन है आपका। बीपी डाउन है, 100/40 ही है। तो आप ऐसे कीजिए, पहले खोंकी ठीक हो जाए, उसके बाद में